हेलो दोस्तों, एक छोटा कुत्ता था जिसका नाम टोनी था। वह एक दिन अपने घर के पास वाले जंगल में घूमने निकला। जंगल का हर कोना उसके लिए नया था, लेकिन वो डरने के बजाय सब कुछ एक्सप्लोर कर रहा था। अचानक एक छोटी सी चिड़िया गिर गई। टोनी ने देखा, पर वो उसे नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता था। उसने चिड़िया को अपने पैरों से उठाया और धीरे से उसकी मदद की। जब चिड़िया ठीक हो गई तो वो उड़कर चली गई, लेकिन टोनी बहुत खुश था। उस दिन से टोनी जंगल के सभी जानवरों का दोस्त बन गया, क्योंकि वो हमेशा सबकी मदद करता था।